Today, current affairs quiz, 6th of July 2026, Q1. Politics 2026 में प्रदर्शित GI टैग प्राप्त कुचाई सिल्क, बगाया सरी और थमका चदार किस राज्य से संबंधित हैं? A. ओडिशा, B. झारखंड, C. उत्तराखंड, D. असम. झारखंड. Q2. Codex Alimentarius Commission CAC की स्थापना किन दो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने संयुक्त रूप से की थी? यूनेस्को और यूनिसेफ. B. FAO और WTO और IMF. D. UNEP और ILO. Answer FAO और WHO. Q3. हाल के घटनाक्रमों में चर्चा में रहा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज किन दो क्षेत्रों को जोड़ता है? ए. लाल सागर और भूमध्य सागर. बी. फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी. डी. काला सागर, कैस्पियन सागर. आंसर बी. फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी. इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ICC की स्थापना किस संधि के तहत हुई थी? ए. जिनीवा कन्वेंशन. बी. रोम स्टैट्यूट. सी. पेरिस एग्रीमेंट. डी. क्योटो प्रोटोकॉल. आंसर बी. रोम स्टैट्यूट. Q5. World Youth Skills Day हर वर्ष कब मनाया जाता है? A. 10 July, B. 12 July, C. 15 July, D. 16 July. Answer C. 15 July. These questions